ये हमारे पास डेल का मॉनिटर है और जिसमें से हम अभी रैम निकालने वाले हैं ये हमारा सैमसंग का है i7 इंटेल कोर के साथ। आज हम इसका रैम निकाल के आपको दिखाने वाले हैं। तो ये रहा हमारा CPU और आज हम इसकी रैम निकाल के इसकी रैम एक्सचेंज करने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने इसके नट बोल्ट सारे खोल लिए हैं और इसको हम पहले उतार लेते हैं। तो ये रहा हमारा इसका इंटीरियर। तो दोस्तों यहाँ पे जैसे देख सकते हैं ये रही इसकी रैम जिसे हम अभी निकालने वाले हैं। इसको पहले आपको साइड से हल्का सा प्रेस करना है, दोनों साइड से, और ये आराम से बस बाहर निकल जाता है। फिर इसको आराम से पकड़ के निकाल देना है। और ध्यान रखिए इसकी एक साइड ये नीचे साइड होती है, ब्लर हो, हाँ ठीक है। तो अब हम इसके बदले दूसरा रैम लगाने वाले हैं। तो ये रही हमारे पास दूसरा रैम और जब हमने ये हटाया था इसके बदले हम ये वाला अभी लगाने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं कैसे लगाना है इसको लगाने के लिए आपको इसमें एक ढांचा दिख रहा होगा। इसको नीचे की साइड यहाँ पे कॉलम्स दिए हुए हैं इनमें सेट करना है। ये देखिए बिल्कुल आराम से इस पे सेट करना है बस, और इसको हल्का सा प्रेस करना है बस। और ये प्रेस करते ही ये बटन अपने आप लॉक हो जाएंगे और इनको हल्का सा दबा देना है जिससे आराम से सेट हो जाएंगे। बस खत्म। अब इसके ऊपर हम इसका पैनल लगाते हैं। अब हम आपको इसको ऑन करके दिखाते हैं। अब हमने इसको फिक्स कर दिया है। तो देखो दोस्तों हमने अपना सेटअप लगा दिया है, CPU सेट कर दिया है और अब हम अपने कंप्यूटर ऑन करके आपको दिखाने वाले हैं। जैसे कि हमने इसका रैम इंस्टॉल किया था, इसको हमने ऑन कर दिया। दोस्तों हमारा कंप्यूटर ऑन हो चुका है। CPU तो ऑन कर दिया हमने। तो दोस्तों हमारे पास विंडो 10 इंस्टॉल पड़ा हुआ है हमारे कंप्यूटर में। तो जैसे कि आप देख सकते हैं ये मेरे छोटे भाई कंप्यूटर है। तो अब हम आपको दिखाते हैं हमने जिसकी रैम इंस्टॉल करी है। तो दिस इज़ माई PC ऐप और वहाँ जाके हम आपको दिखाएंगे हमारी स्टोरेज और रैम। तो दोस्तों ये देख सकते हैं इंस्टॉल्ड रैम 3.41 GB जो कि हमने आपके सामने इंस्टॉल की थी। और ये हमारे विंडो 10 का डिस्प्ले है। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड कमेंट कीजिएगा। और अगर आपको विंडो 10 इंस्टॉल करना सीखना है अपने कंप्यूटर में, PC में, तो हमें कमेंट कीजिएगा। हम आपको नेक्स्ट वीडियो बना के दिखाएंगे उसके ऊपर। तब तक के लिए थैंक यू और थैंक्स टू वॉच।